हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे ऑल मेडिकल इन्फॉर्मेशन यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो के माध्यम से हम एक सिरप के बारे में बताएंगे जो सीने में जमे हुए बलगम को इजीली तरीके से निकाल देता है। चाहे कितना हो ज़्यादा तेज बलगम जमा रहे आपके चेस्ट में, बस इसका इस्तेमाल करें। 10 ml 3 टाइम, सुबह दोपहर शाम। ये अच्छी कंपनी का है। ये आपको हर मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल हो जाएगा, जिसका MRP 154 है। ये अच्छी कंपनी का है। इसका इस्तेमाल बच्चे भी कर सकते हैं, बड़े भी कर सकते हैं, बूढ़े भी कर सकते हैं। और डोज निर्धारित करने के लिए